पत्ते, ये कुछ पत्ते लेके कूट कर 2 चम्मच इसका इससे निकाल लें। 2 चम्मच रस अदरक का, 1 चम्मच लेमन ग्रास का और 1 चम्मच शहद मिला लें। सुबह खाली पेट चाटें, इसी तरह से शाम को चाटें। आप देखेंगे 10-12 दिन में आपका अस्थमा में आराम हो जाएगा। सर्दी खांसी जुकाम पूरा ठीक हो जाएगा। अस्थमा के लिए और सर्दी खांसी जुकाम के लिए अदरक का रस और लेमन ग्रास का रस, ये देखना ऐसी होती है लेमन ग्रास, इन दो और शहद मिला के लेना है भाइयों। आप थोड़ा सा इसे लेते रहेंगे तो आपका अस्थमा पूरी तरह ठीक हो जाएगा।